आज के वीडियो में मैं तुम्हें दूंगा बहुत ही सारे नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट, वो भी बिल्कुल ही फ्री, जिन्हें आप इजीली डाउनलोड कर पाओगे। एंड इस साउंड इफेक्ट के साथ तुम्हें मिलेंगे नो कॉपीराइट म्यूजिक, जिन्हें तुम अपने वीडियो में यूज करके तुम्हारी वीडियो की क्वालिटी बढ़ा पाओगे। ये साउंड इफेक्ट एंड नो कॉपीराइट म्यूजिक तुम्हें बहुत ही सारी कैटेगरी के वीडियो में यूज कर सकोगे। गेमिंग, टेक, व्लॉगिंग। इस साउंड इफेक्ट को यूज करके तुम्हारी वीडियो को तुम 2x तक इंगेजिंग बना सकते हो। ये सारे साउंड इफेक्ट तुम्हें कहाँ से डाउनलोड करने हैं वो वीडियो के एंड में मैं तुम्हें बता दूंगा। उससे पहले एक कुछ साउंड इफेक्ट सुन लो। तो ऐसे ही बहुत सारे साउंड इफेक्ट मैं तुम्हें दूंगा। ये सारे साउंड इफेक्ट तुम्हें मेरी टेलीग्राम चैनल एंड व्हाट्सएप चैनल पर देखने को मिल जाएगी, और मेरी टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप चैनल की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाके डाउनलोड कर लो। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं तुम्हें दूंगा मोशन बैकग्राउंड एंड ग्रीन स्क्रीन वीडियो, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। थैंक